जेल का एक शक्तिशाली कैदी बहुत सारी बेड़ियों से जकड़ा हुआ आसमान से उड़ता हुआ आकर एक लड़के से युद्ध करने को तैयार हो जाता है कि तभी लड़का भी बिना डरे मुकाबला करने लग जाता है और इन दोनों की शक्ति इतनी ज्यादा होती है कि ये दोनों एक दूसरे पर काबू नहीं कर पाते। अचानक उनका मुकाबला करते वक्त इस लड़के के गले से एक बैच गिर जाता है, जिसे देख सभी कैदी इस बात पर चर्चा करने लग जाते हैं कि आखिरकार ये बैच इसके पास आया कैसे। ये तो इनके गाँव के राजा का बैच, जिसके बाद उन्हें पता चलता है कि ये राजा का बेटा है, इसलिए इन लोगों को भी इस लड़के की मदद करनी चाहिए। जिसके बाद ये सभी कैदी जाकर इस लड़के को पीछे से समर्थन कहाँ करते हैं। फिर लड़का कैदी पर अपना आखिरी वार मारकर खत्म कर देता है। अब आगे क्या होने वाला है देखने के लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा।